हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने एक दिन में $60 कैसे कमाने हैं। तो जी हाँ दोस्तों, एक दिन में नहीं बल्कि आप 2, 3, 4 पेजेस लिखकर आप जो कि $60 कैसे अर्न कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल इजी तरीका है, बस आपने वीडियो को एंड तक देखना है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। ये बहुत ही अच्छी कंपनी है, बहुत सारे लोग इस पे जो है ना पैसा कमा रहे हैं। आप भी कमा सकते हो भाई, एक $1000 भी उसमें जो है ना कमाए। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, उन लोगों के टॉप नाम्स और टॉप अर्नर्स भी मैं आपको दिखाऊंगा कि टॉप अर्नर्स कौन कौन से हैं और कितना कितना अर्न किया है प्रूफ के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो सबसे पहले गाइज आपने आ जाना है गूगल पे, इधर लिखना है राइटर बे। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप राइटर बे लिखोगे तो आपके सामने एक वेबसाइट आ जाएगी writerbay.com, फर्स्ट वाली। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब मैं आपको दिखाऊंगा भी, हर चीज़ दिखाऊंगा। अभी ये देखें, इस पे लिखा आ रहा है कि वेलकम टू writerbay.com। आपने सबसे पहले नीचे आ जाना। ये देखें, टॉप 5 राइटर्स प्रॉफिट फॉर द लास्ट 30 डेज़ सॉरी, मतलब कि एक मंथ जो पिछला मंथ गुजर गया उसके 5 प्रॉफिटेबल जो है ना बोनस कितने कितने हुए थे। अब ये देखें, $3500, $3295, $314, $3014। अब ये आप हिसाब लगा सकते हैं कि इन भाइयों ने कितना पैसा कमाया है। तो भाई ये बिल्कुल रियल ऐप है। ये देखें, नो रजिस्टर फीस एंड फ्री दी लाइफ टाइम मेंबरशिप। आप इस पे जो है ना, मतलब रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी कोई नहीं है, बस आप मेंबरशिप अपनी फ्री टाइम, मतलब के लाइफ टाइम, मतलब कि आप जो है ना जब तक आप ये काम करना चाहो वो आपकी मर्ज़ी है। अब ये देखें, इस पे बहुत सारे, अब ये देखें, कॉन्फिडेंटली गारंटीड। इसका मतलब ये होता है कि आपको जो है ना, मतलब कि आपकी कोई भी फाइल्स लीकेज नहीं होगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन बाहर नहीं जाएगी, इस वेबसाइट की गारंटी है। तो उसके बाद आपके पास रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, रिक्वायरमेंट्स भी आप ये देख लें। और उसके बाद आपके पास मतलब जो है ना पूछा जाएगा कि आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं, आप क्या करना चाहते हैं। और ये टॉप 10 जॉब्स अवेलेबल विद इन 24 आवर्स। ये देखो लोग कितना कमा रहे हैं भाई, ये बिल्कुल रियल ऐप है राइट बे। आप इस पे एक बार ट्राई करके देखें, आप भाई मुझे दुआएं देंगे। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल मैं रियल बात कर रहा हूँ, मैं कोई झूठी बात नहीं कर रहा हूँ। मैंने खुद भी इस पे जो है ना अपना अकाउंट बनाया, आप भी अकाउंट बनाएं और पैसा कमाएं। मैं सब कुछ आपके सामने प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ। मैं आपको विड्रॉ भी इसमें दिखाता हूँ कि विड्रॉ कैसे करनी है। अब इधर आ जाना है हाउ इट वर्क्स वाला, उसके बाद पेमेंट है, आपने सीधा पेमेंट्स पे क्लिक कर देना है। अब मैं पेमेंट्स का प्रोसीड्यूर आपको बताऊँगा कि पेमेंट्स कहाँ कहाँ से लेनी है। अब वे ये देखें आपके सामने है। अब सबसे बेस्ट ऑप्शन पाकिस्तान भाइयों के लिए ये है कि पायोनियर। तो जी हाँ दोस्तों, पायोनियर पे जो है ना बहुत सारे लोग आप जेस कैश से मतलब विड्रॉ ले सकते हैं। पायोनियर से जेस कैश आ सकते हैं, बिल्कुल ईजिली आ सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है ना अपना जो है ना जेस कैश अकाउंट में भी आप ये पेमेंट ले सकते हैं। तो कितना ही आसान और सिंपल है, बस खाली आपने पेज राइट्स करने हैं। अब ये देखें, एवरेज पेमेंट रेट्स। अब रेगुलर, एडवांस, प्रो, लाइट, प्रो, मतलब कि ये आप पे डिपेंड करता है आपके पास कितनी एबिलिटी है। अब ये देखें, रेट्स हैं इन लोगों के दे $2040 रेगुलर के, मतलब आम राइटर के। ये आपके लेवल हैं, आप जितना अच्छा राइट करोगे आपको उतना बेनिफिट मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, यही था सारा प्रोसेस। अगर वीडियो कहीं से भी आपको समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।